फिर से आप लोग का स्वागत है एक नए वीडियो में। यह मेरे पास टीवीएस कंपनी का स्टार सिटी प्लस 110 सीसी बाइक है और ये BS6 बाइक है। और इस बाइक का इंजन से काफ़ी ज़्यादा झरझराहट का साउंड आ रहा है। क्लाइंट ने साउंड को लेकर काफ़ी प्रॉब्लम में आ गया था और हमारे वर्कशॉप पे काफ़ी दूर से चल कर के आए क्लाइंट एंड कस्टमर ने, और यही बतलाएगा कि इनको मेरे बारे में पता कैसे चला और साउंड के लेकर परेशान कितना है। थोड़ा आप बतलाइएगा हमारे ऑडियंस को। हम तो ये टीवीएस स्टार सिटी मधुबनी में लिए थे, विशाल टीवीएस में 2021 में। लेकिन जब हम ये इसमें 200 किलोमीटर चला भी नहीं था तो हम आराम से चला रहे थे तो आवाज़ इसमें आने लगा, इंजन से साउंड आने लगा। इंजन से साउंड आने लगा। फिर हमने एजेंसी से संपर्क किए वहीं पे, तो संपर्क करने से पता चला जो आप एजेंसी में दीजिए 2 दिन रखेंगे, जो प्रॉब्लम है उसको सॉर्ट आउट किया जाएगा। लेकिन फिर भी हम दिए, उसको 2 दिन रखा, फिर उसने इंजन को खोल खाल के बहुत परेशानी हुआ। मतलब वो अपना 2 बार चेंज किया, प्लग तलग मतलब पूरा चेंज किया। उसके बाद भी आते रहा, फिर गए हम एजेंसी, बार जाते जाते मतलब इस आवाज़ रहा ही, तो हम इंजन का साउंड रिमूव नहीं हुआ। एजेंसी ज़्यादा परेशान हो गए। लेकिन इतना पे दे दिया हमको। फिर हम फिर सोचे अब गाड़ी है तो चलते रहेगा। तो फिर हम भैया का वीडियो देख रहे थे, तो बहुत पहले भी देखे थे। आप देखे कहाँ पे? यूट्यूब पे देखे थे, सर्च किए थे इंजन का मतलब साउंड कैसे सॉर्ट आउट करें। तो फिर भैया का वीडियो देखे, फिर मौका नहीं मिल रहा था आने का। फिर आए कहाँ से? अभी हम आए हैं मधुबनी से। मेरा गांव पड़ता है भिट्ठी संभुआर। वहाँ से हम आए, यहाँ से 26 किलोमीटर दूर। यहाँ से 26 किलोमीटर 26 किलोमीटर दूरी से हमारे वर्कशॉप यानी कि मधुबनी से भी आगे है भिट्ठी। वहाँ से आया खजोली बाइक रिपेयर करवाने के लिए। अब आप लोग कमेंट में बताइए कि देखिए क्लाइंट बोल रहा है कि हम सर्विस सेंटर का चक्कर लगाते परेशान हो गया, इंजन में साउंड रिमूव नहीं हो रहा है। आप संपर्क करें बाइक पॉइंट खजौली से। देखिए तो अब हम चलिए आप लोग को इंजन का थोड़ा साउंड सुना रहे हैं, क्योंकि क्लाइंट भी आपको बतलाए कितना परेशानी में आ गया है इंजन का साउंड को लेकर। बाइक अभी चला हुआ कितना हुआ आपको थोड़ा बतला रहे हैं। 1873 किलोमीटर बाइक चला हुआ। चलिए इग्निशन ऑन कर लिया, बाइक को हम यहाँ पे स्टार्ट कर देंगे। बाइक हम नॉर्मली स्टार्ट कर लिए। इंजन से किस तरह से झरझराहट का काफ़ी ज़्यादा साउंड आ रहा है। छोड़ दीजिए। तो फ्रेंड्स आप देख लीजिए कि इंजन से किस तरह से कट का साउंड आ रहा है। इस साउंड को लेकर क्लाइंट ने इस बाइक का टाइपड को कितना बार सेटिंग करा लिया, कोई गिनती नहीं है। क्योंकि देखिए यहाँ पे टाइपड बोल्ट का आप देख लीजिए कचूमर निकल गया। बार टाइपड सेटिंग करवाते फिर भी इसका साउंड रिमूव नहीं हो रहा है। अब चलिए फटाफट से इस बाइक का हम टाइपड क्लियर है उसको सेटिंग करेंगे। उसके बाद इस बाइक का जो टाइमिंग चेन है, केम चेन को हम रिप्लेस करेंगे। को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे इस यूट्यूब चैनल बाइक पॉइंट खजोली को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और आपको बताया कि स्टार सिटी प्लस 110 सीसी बाइक है और यह 5 वाली वेरिएंट बाइक, क्योंकि आप यहाँ पर फ्यूल ऑन ऑफ करने के लिए कोई भी सिस्टम नहीं लगा हुआ है। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे ऊपर वाला टाइमिंग स्पॉकेट को ओपन करें, नीचे से मैग्नेट कवर वगैरह को ओपन कर लिया। और क्लाइंट का कहना है कि 8000 किलोमीटर जब बाइक चल गया था उस टाइम एक बार टाइमिंग चेन को भी रिप्लेस किया था, फिर भी साउंड रिमूव नहीं हुआ। अब चलिए इसको ओपन करके देखते हैं कि साउंड कहाँ से है, क्योंकि टाइमिंग चेन भी रिप्लेस करने के बाद भी साउंड रिमूव नहीं हुआ था। टाइपड सेटिंग करते था फिर भी इंजन का साउंड रिमूव नहीं हुआ था। चलिए फटाफट से इसको ओपन करके देखते हैं कि साउंड कहाँ से रहा है। इंजन से इतना ज़्यादा झरझराहट का साउंड जो आ रहा है इंजन से कहाँ से आ रहा है, तो आप लोग वीडियो में अंत तक में पहले तो ओपन करके चेकअप करेंगे टाइमिंग चेन कितना ज़्यादा ढीला है। टेंशनर चेकअप करने के लिए 10 mm वाले यहाँ पे जो बोल्ट लगा दोनों बोल्ट को ओपन करेंगे तो टेंशनर हमारा आसानी से ओपन हो जाएगा। तो टाइमिंग चेन को टाइट करने के लिए टेंशनर लगा हुआ है। टाइमिंग चेन तो ढीला हो गया है, फिर भी टाइमिंग चेन 8000 पे चेंज हुआ, दोबारा भी ढीला है। टेंशनर ऑटोमेटिक चिपक रहा है, टाइमिंग चेन अभी बिल्कुल ढीला हो गया है। चलिए पहले हम फटाफट से इस टाइमिंग चेन को ओपन करके बाहर निकाल लेते हैं। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे ऊपर से हमने दोनों स्टेक का ओपन कर लिया। उसके बाद इस बैग में चिरिया, केम, टाइमिंग चेन फुल असेंबल इसका हम ओपन कर लिए, क्योंकि हेड से काफ़ी ज़्यादा झरझराहट का साउंड आ रहा था। क्लाइंट इसके लेकर काफ़ी परेशान हो गया था। अभी इस बाइक में हमने क्या किया, एक ये जो केम का जो बैरिंग है ये बैरिंग बिल्कुल ख़राब हो गया था। एक बैरिंग हमने अभी केम में रिप्लेस करेंगे, नया बैरिंग असेंबल करेंगे। उसके साथ साथ इस बाइक का हमने अब देखिए ये जो केम चिरिया है, चिरिया अभी हम नया डाले, क्योंकि पुराना जो ये चिरिया रॉकर है इसके अंदर देखिए, इसके अंदर ये जो है साइड प्ले काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर साइड प्ले है। इसके लेकर टाइपड भी सेटिंग कर देते तो भी चिरिया से काफ़ी ज़्यादा हरहराहट का साउंड आ रहा था। दोनों ही टाइपड चिरिया रॉकर हम नया डालेंगे, जो कि एक टाइपड रॉकर चिरिया का प्राइस है
₹335, जो कि आपको ऊपर में पार्ट नंबर देखने को मिल जाएगा। ये रहा टैपिड चिड़िया रॉकर, लेफ्ट एंड राइट, एक इनलेट एग्जॉस्ट दोनों ही टैपिड रॉकर चिड़िया को हम चेंज करेंगे। उसके साथ साथ केम बैरिंग हमने नया डाल दिया। उसके बाद यहाँ पे बात करें तो बाइक का ये केम अभी प्रॉपर सही है, एक ही बैरिंग खराब था, एक ही बैरिंग हम रिप्लेस किया, दूसरा बैरिंग प्रॉपर से, केम भी अभी प्रॉपर सही है। तो चलिए फटाफट से हम सबसे पहले सेटिंग कर लेते हैं इस केम को, उसके बाद हम सेटिंग कर लेंगे चिड़िया को। ये दोनों चिड़िया हैं और ये चिड़िया के साथ साथ आपको केम चिड़िया जो है दोनों एक का प्राइस है आपको ₹335 है। तो हमने दोनों चेंज किया। उसके साथ साथ चिड़िया टैपिड एडजस्ट जो बोल्ट है, बोल्ट ही आपको साथ में मिल रहा है। बहुत बैग में सिर्फ चिड़िया मिल रहा, टैपिड चिड़िया मिलता है, उसके बाद ये टैपिड एडजस्ट करने के लिए बोल्ट नहीं मिलता, बट इसमें चिड़िया है संबल के साथ साथ यहाँ पे देखिए बोल्ट वगैरह सभी मिल रहा है। चलिए इसको फटाफट से हम यहाँ पे सेटिंग कर लेते हैं। एक तरफ का सेटिंग कर लें, इसी तरह से हम दूसरे तरफ का भी चिड़िया रॉकर को सेटिंग कर लेंगे आहिस्ते से। फ्रेंड देखिए इस बाइक में हमने दोनों टैपर चिड़िया को सेटिंग कर लिया है। स्टैक को हमने टाइट कर लिया, दोनों स्टैक था इसको टाइट कर लिया है। उसके बाद केम वगैरह सेटिंग कर ली। इस बाइक में हमने टाइमिंग चेन नया डाला एंड टाइमिंग चेन का जो स्पॉकेट है ऊपर वाला, इस पॉकेट को भी हमने नया डाला, क्योंकि इस पॉकेट का जो दांता देख रहे दांता बिल्कुल घिस गया था, उसके लेकर भी हेड से साउंड आएगा, इसलिए हमने इस पॉकेट नया डाल दिया, टाइमिंग चेन नया डाल दिया, केम का बैरिंग नया डाला है एक, और दोनों चिड़िया चेंज किया, क्योंकि बार बार टाइमिंग चेंज करता था फिर भी हेड से साउंड रिमूव नहीं हो रहा था, इंजन का साउंड रिमूव नहीं होता। इसके प्रॉब्लम से क्लाइंट को काफ़ी प्रॉब्लम हो रहा था, इंजन से झटझट झटझट का काफ़ी ज़्यादा साउंड आ रहा था। तो चलिए हम फटाफट से सभी बोल्ट वगैरह को टाइट कर लेते हैं, मैग्नेट सेटिंग करते हैं, मैग्नेट कवर सेटिंग करते हैं, बाइक में नया इंजन डाल के आपको बाइक को स्टार्ट करके उसके बाद आप लोगों को साउंड सुनेंगे। उसके बाद अगर बात करें इस बाइक का टाइमिंग चेन किस तरह से चेंज किया था, उन पर हमने डीपली एक वीडियो बना रखा है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर वीडियो देख सकते हैं। बाइक का काम जो है मेरा फाइनली कंप्लीट हो गया। स्पॉकेट कवर, मैग्नेट कवर, टोटल चीज़ हमने प्रॉपर सेटिंग कर। अब चलिए बाइक का इग्निशन ऑन करके बाइक को स्टार्ट करके साउंड देखते हैं। देखिए बाइक हमारा एक सेल्फ में स्टार्ट हो गया। अब थोड़ा आप लोग को इंजन का साउंड सुना रहे हैं, क्योंकि पहले क्या था कि इंजन से काफ़ी ज़्यादा झट झट खट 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 साउंड आ रहा था। तो फ्रेंड देख लिए कि इंजन का साउंड जो है 100% रिमूव हो गया। अब इंजन से बिल्कुल भी झटझट फटफटाहट या खटखटाहट का साउंड नहीं आ रहा है। और इस बाइक में देखिए हमने चेंज किए हैं, काफ़ी पार्ट चेंज करना पड़ा। सबसे पहले इस बाइक में चेंज किया हम दोनों, यहाँ पे देखिए चिड़िया रॉकर को चेंज किया, चिड़िया को इनलेट एग्जॉस्ट दोनों चिड़िया को चेंज किए हैं। उसके बाद यहाँ टाइमिंग स्पॉकेट का चेंज किया जो हेड के पास फिट होता है। उसके बाद यहाँ पे टाइमिंग चेन को चेंज किया, जिसको हम लोग कैम चेन बोलते हैं। टेंशनर वगैरह प्रॉपर पुराना ही है। बाद बाकी अगर बात कर ले टाइमिंग चेन को साउंड को किस तरह से रिमूव किया जाए, टाइमिंग चेन का सिर्फ साउंड आ रहा है, टाइमिंग चेन को कैसे रिमूव करना है, इस पर हमने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखे, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाकर वीडियो देख सकते हैं। और आप लोगों की बाइक में अगर हेड से साउंड आ रहा है, टाइपिड सेटिंग करवा ले, टाइमिंग चेन चेंज कर, फिर भी साउंड नहीं रिमूव हो रहा है, उस टाइम आपको एक बार इस कैम टाइपिड चिड़िया को चेंज करके जरूर चेकअप करना है कि हेड से साउंड रिमूव हो रहा है या नहीं। क्योंकि टाइपिड चिड़िया जो केज बैरिंग लगा है, इस चिड़िया के अंदर ये जो चिड़िया रॉकर देख रहे हैं, इसके अंदर केज बैरिंग लगा, इसी के अंदर में केज बैरिंग वाले चिड़िया रॉकर है, इसके अंदर में जो केज बैरिंग लगा वो खराब हो जाता है। इसके प्रॉब्लम से चिड़िया से झट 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 का साउंड आने लगता है, और प्रॉपर हमारा टाइपिड भी सेटिंग नहीं हो पाता है। इसके लेकर मैकेनिक भी काफ़ी परेशान हो कि यार हेड से साउंड आ रहा है। बहुत बार ऐसा होता है कि इनके यही क्लाइंट है जो साउंड के लेकर काफ़ी परेशान था। भैया अब आपका साउंड कैसा लग रहा है बाइक का? अब साउंड जो है सो पहले की अपेक्षा बहुत ही सुंदर है। अभी जो देख रहे हैं इंजन स्टार्ट ही है, साउंड इसका बहुत ही बढ़िया हो गया, नया जैसा साउंड मिल रहा है आपको? हाँ अभी नया जैसा साउंड है, साउंड में आपको कोई दिक्कत नहीं? पहले साउंड के लेकर आप काफ़ी परेशान थे। हाँ बहुत। इसी तरह से और भी लेटेस्ट इंटरेस्टिंग वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आप लोग कहीं दूर से हमारे वर्कशॉप पे आ रहे हैं तो अपॉइंटमेंट लेकर के हमारे वर्कशॉप आइएगा, अन्यथा आपका बाइक का काम नहीं हो पाएगा। डिस्क्रिप्शन में आपको अपॉइंटमेंट नंबर मिल जाएगा। कुछ कहिएगा ऑडियंस के लिए? बोलेंगे हम तो इतना है, जो कोई भी परेशानी हो बाइक को लेकर तो आप भैया से संपर्क करें। चैनल के माध्यम से बताते रहते हैं भैया कैसे क्या सॉर्ट आउट होगा प्रॉब्लम। तो बहुत बहुत धन्यवाद भैया, बहुत ही अच्छा रिस्पांस मिला भैया से।
मिलते हैं फिर अगले दिन। जय हिंद, जय भारत। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर से हम आप लोग के साथ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच, वेलकम।